हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक माय राधा कृष्ण कुकिंग। सो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं इतनी अच्छी रेसिपी, और वो है हम बनाने जा रहे हैं घर पे काढ़ा। और उस काढ़े से आपकी सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में खम सब कुछ मिट जाएगा और आपको इतना आराम आएगा उस काढ़े से। और आपको ये 3 दिन काढ़ा लेना है और आपको एकदम आराम आ जाएगा। तो ये काढ़ा के लिए हमें किन की सामग्री चाहिए मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हमने यहाँ पे तुलसी के पत्ते लिए हैं। सबके घर में तुलसी ऑलरेडी मिल जाती है, अगर नहीं है तो किसी के घर से जाके आप ला सकते हैं ये तुलसी के पत्ते। यहाँ पे मैंने 2 टुकड़े अदरक के लिए हैं। अदरक बहुत फ़ायदेमंद होती है, आप सभी को पता है। गले में खंप हो तो वो भी निकल जाती है अदरक से। यहाँ पे मेरे पास साबुत धनिया है, और धनिया भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ होती है। एंड आगे यहाँ पे लौंग, इलायची, काली मिर्च है, और ये तीनों भी बहुत अच्छी चीज़ें हैं। इनसे हमारे गले में कुछ भी होता है ना, वो निकल जाता है। और यहाँ पे है दालचीनी के टुकड़े मेरे पास 3 से 4। और यहाँ पे है मेरे पास लाल वाला जो आता है ना गुड़, वो है लाल। अगर आप चाहो तो शहद भी डाल सकते हो, लेकिन अगर आप शहद नहीं पसंद है तो आप गुड़ डाल सकते हो, लेकिन आप चीनी नहीं डालेगा। चीनी डालने से हमारे यानी वो असर नहीं करेगा काढ़ा। चीनी हमने लाल गुड़ लिया है तो चाय के अंदर डालते ना वो वाला गुड़। और यहाँ पे मेरे पास 1 गिलास मेरे पास यहाँ पे वाटर है। तो ये काढ़ा आप घर पे जरूर बनाना। तो ये मैं आपको बताती हूँ ये काढ़ा कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पतीला चढ़ा दिया है। इसके अंदर हम 2 गिलास पानी डालेंगे। मैंने आपको 1 गिलास दिखाया, पर अब हम 1 गिलास और डालेंगे वाटर। सो गाइस, हमने 1 गिलास वाटर और ले लिया है, और इसे हमें अच्छे से उकाल लेना है पानी को। और ये 2 गिलास पानी, तो इसका 1 गिलास पानी है। हमें इसको अच्छे से मतलब मिटा देना है। हमें 1 गिलास पानी ही रखना है, और हम पानी को अच्छे से उबाल लेंगे। सो आप ये काढ़ा ना घर पे ज़रूर बनाना, और ये हमें स्टोर करके रख लेना है। कोई जो कांच का डिब्बा या कुछ भी है ना आपके पास, उसके अंदर आप स्टोर कर लेना। और जो छोटे बच्चे हैं वो मतलब छोटे बच्चों को जो ये काढ़ा है वो 1 चम्मच लेना है, और जो बड़े हैं उनको हमें 2 चम्मच काढ़ा लेना है। और ये इतना फ़ायदेमंद है, ये हमने खुद ने यूज करके देखा है ये काढ़ा, और हमने खुद ने घर पे इसको बनाया और स्टोर करके रखा है। तो वो हमारा ख़त्म हो चुका है, तो हम फिर से बना रहे हैं काढ़ा। फिर हमने सोचा कि ये काढ़ा की रेसिपी हम आपको भी बताएं, जिससे आपके भी घर में किसी के सर्दी जुकाम या बुखार हो, गले में खंप हो या खांसी हो, वो सब कुछ ठीक हो जाता है। तो पानी बॉयल हो रहा है, तब तक हम यहाँ पर अदरक है हमारे पास। हम लेंगे एक मोसनी, एंड उसके अंदर हम डालेंगे अदरक के टुकड़े हैं, वो हम डाल देंगे। अदरक हमें थोड़ी डालनी है। और अब इसको कूट लेते हैं हम अच्छे से। अदरक कूट चुकी है, और अब हम इसके अंदर ही हमारे पास लौंग, इलायची और काली मिर्च लेंगे। हम इसके अंदर ये डाल देंगे 3 से 4 लौंग और 1 इलायची और थोड़ी सी काली मिर्च डाल देंगे। ये काली मिर्च, लौंग, इलायची आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो डाल देते हैं और इसको अच्छे से कूट लेते हैं। इसके अंदर अब हम ये दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे, और थोड़ा सा और डाल देंगे हम, क्योंकि हम 2 चम्मच लेंगे, इसलिए थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए ना। और अब हम इसके अंदर धनिया डालेंगे। साबुत धनिया है मेरे पास, थोड़ा सा डालेंगे साबुत धनिया हम इसके अंदर हम डाल देंगे। और अब इसको हम अच्छे से कूट लेंगे। तो ये अच्छे से कूट लेना है हमें से। अब हमारा पानी बॉयल हो चुका है, और अब हम इसके अंदर हमारे पास एक तुलसी है, तो हम इसमें थोड़ी सी तुलसी के पत्ते डालेंगे। ज़्यादा नहीं डालना, 4 से 5 पत्ते। और अब हमें इसके अंदर डालना है ये हम जो लाल गुड़ है ना, चाय वाला, चाय में डालते चाय बनती है, वो वाला गुड़ है। तो पानी भी बॉयल हो चुका है, फिर हम गुड़ डाल देंगे। सो गाइस, अभी ये
ढक्कन के अंदर गिर गया था, कोई बात नहीं, मैंने इसको निकाल लिया है। गुड़ में गिर गया था अंदर। और अब इनको मिक्स कर लेते हैं, गुड़ को मेल्ट करना है। और अब इसको अच्छे से हमें उबालना है इस पानी को। तो अब हमने जो अदरक, लौंग, इलायची, काली मिर्च इन सब का जो पेस्ट बनाया था, पीस के कूट लिया था हमने, अब हम इसके अंदर डाल देंगे। और अब हम इसे अच्छे से उबालने देंगे पानी को, और जो हमारे ये गुड़ है उसको मेल्ट होने देंगे। और अगर ऐसा नहीं है कि छोटे बच्चों को ये अच्छा नहीं लगता, पर इसमें हमने ये गुड़ मिला है, इससे उनको भी ये अच्छा लगने लग जाएगा। और आप इसमें शुगर मत डालना, शुगर हानिकारक होती है, तो शुगर हमें नहीं डालना चाहिए। अगर आपको गुड़ की जगह शहद भी डाल सकते हो, अगर आपको गुड़ पसंद नहीं है तो। पर लेकिन गुड़ है जो बहुत ही फायदेमंद है। और ये आप सर्दियों में या गर्मियों में पी सकते हैं। आपकी जो जुकाम, सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार ठीक हो जाती है। पहले हमारे भी लगी थी, हमने ये काढ़ा बनाया, इससे हमारे बहुत फ़ायदा हुआ था। इसलिए हमने सोचा अब की बार तो ये फिर से जब हमारा काढ़ा ख़त्म हो जाएगा तब हम फिर से बनाएंगे। तब इस काढ़े की रेसिपी हम आपको भी बताएंगे, जिससे आपके भी घर में किसी के सर्दी जुकाम हो रखी है, गले में खंप हो रखा है, खांसी है, तो ये क्या उससे आपको आराम मिलेगा। इसको करने देते हैं अच्छे से। सो गाइस, अब हमें ये हल्का उकल चुका है, उबाल आ चुकी है हल्की सी। अब हमें इसमें 1 चुटकी हल्दी पाउडर डालना है, टर्मरिक। और ये हल्दी पाउडर आपको पता ही है कितना फ़ायदेमंद होता है। हमारे अगर चोट लग जाती है तो हम हल्दी का लेप लगाते हैं, अगर फेस पे कुछ हो जाता है तो हम हल्दी का लेप लगाते हैं। और हल्दी खाने में भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो ये हमने काढ़े के अंदर हल्दी पाउडर भी डाला है। और अब हमें इसे 2 से 3 मिनट और पकाना है इस काढ़े को। सो गाइस, अब हमें इसे 1 मिनट और पकाना है। और जब तक ये पक रहा है मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे मेरे पास एक कंटेनर है कांच का, तो आप पे काढ़े कांच के कंटेनर में ही डालना। और कांच के कंटेनर में क्या हमारा काढ़ा अच्छा रहता है और कई दिनों तक चलता है, कई महीने तक। तो आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। और यहाँ पे मेरे पास एक कप है, उसमें भी मैं आपको डाल के दिखाऊंगी कि ये किस तरह का गया है। और मैं आपको बता दूँ कि जो बड़े हैं उनको लेना है 2 चम्मच, और जो छोटे हैं, छोटे बच्चे हैं, उनको 1 ही चम्मच लेना है। तो आप ये काढ़ा दिन में 3 बार ले सकते हैं। एक जब आप उठो, तब जब आप फ्रेश हो जाओ उसके बाद में आप 1 चम्मच ले सकते हैं, और दोपहर में खाने के बाद में, और रात को सोने से पहले आप ये ले लेना। और आप इसको लगातार 3 दिन तक पिएगा, उससे आपको आराम मिलेगा। अगर तब भी आराम नहीं आए तो आप और भी इसे ले सकते हैं, और आप इसे स्टोर करके ज़रूर रखना। तो ये क्या है, आपकी सर्दी जुकाम, खांसी वगैरह सब में काम आएगा। सो अब हमारा जो ये काढ़ा है ये अच्छे से उकल चुका है। और ये हमने 2 गिलास पानी डाला था, उसका 1 गिलास पानी हो चुका है इसका। और ये अभी बन के तैयार है। इसको हम फ्लेम बंद कर देते हैं और हल्का सा ठंडा होने देते हैं, हल्का ठंडा होने देते हैं इसको, ताकि जब हम कंटेनर में डालें तभी सही रहे। तो हल्का ठंडा होने देते हैं इसे। सो गाइस, ये ठंडा हो रहा है। और मैं आपको ये बात तो बता दूं, हम क्यों इसे ठंडा कर रहे हैं, हल्का ठंडा, क्योंकि हम इसे कांच के कंटेनर में डालेंगे। और आपको पता ही है, अगर कोई भी गर्म चीज़ हम कांच के कंटेनर में डालते हैं गरम, तो वो कांच का कंटेनर टूट जाता है। तो आप कोई भी काढ़े को छोड़ के कोई भी, अगर आप कोई भी कांच के अंदर कोई भी चीज़ डालें तो आप उसको ठंडा करके डालें, गरम मत डालें, क्योंकि गरम डालते हैं तब हमारा जो कंटेनर होता है वो टूट जाता है कांच का। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना कि जब ये हल्का ठंडा हो जाए तभी आप इस कंटेनर में डालना। और हम इसको ठंडा कर लेते हैं। सो गैस, अब हम इसे इस कंटेनर में छान लेते हैं। मैं ठंडा हो चुका है ये। सो गैस, मैंने इसको छान लिया है और ये हल्का ठंडा हो चुका था। और ये काढ़ा बन के तैयार है। तो ये काढ़ा आप घर में सभी को पीना, और आपको ज़रूर पीना है ये काढ़ा, इससे आपका बहुत फ़ायदा हो जाएगा।
तो मैंने इसको एक कंटेनर में स्टोर करके रख लिया है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पीने के लिए रख लिया है। तो मैं सबको दूंगी, ये एक एक छोटे बच्चों को एक एक चम्मच और बड़ों को दो दो चम्मच दूंगी मैं सबको। और ये आप घर पे ज़रूर बनाना। तो अगर आपको ये काढ़ा अच्छा लगे तो आप हमें कमेंट में बताना कि आपके इसमें फ़ायदा हुआ है, और आप इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना।